Vivo T4X या iQOO Z10X, ये दोनों फोन्स एक ही माँ के बेटे हैं, पर सवाल है कि इन दोनों में से बेस्ट कौन है। देखो आजकल तो भाइयों के बीच भी कंपैरिजन होता है, तो फोन्स पे तो होना ही चाहिए। दोनों फोन्स में आपको 6500 mAh की बैटरी देखने को मिलती है और साथ ही साथ में 44 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी। अब दोनों फोन्स में सेम ताकत है, Dimensity का 7300 वाला प्रोसेसर, बट अंतर यहाँ पे ये है कि iQOO में आप 90 FPS पर स्मूथ गेमिंग कर पाओगे और उसी जगह Vivo T4X में आप 60 FPS पर स्मूथ गेमिंग कर पाओगे। दोनों फोन्स में आपको UFS 3.1 स्टोरेज देखने को मिलता है और कैमरा क्वालिटी भी दोनों फोन्स की सेम है और अच्छे रिजल्ट्स निकल के आ जाते हैं। एंड यस, दोनों फोन्स में सेम